चोरी से फोन बजाओ, चोरी से पिट्टू की बता दूं, चोरी से खुला है ना पूरा मैदान। बस्ती में नहीं लगती, लखनगर में नहीं लगती ठंड। भी बंद रहता है पूरा। उनके यहाँ भी बस्ती है। चल निकलते हैं यहाँ से। या ये खुदालते रहो। अपने जो कुछ भी किया ना, अपनी मम्मी के लिए किया ना बाबू। मम्मी के लिए नहीं किए, अपने लिए किए। छू, अगर मम्मी के लिए करते तो कुछ बन के दिखाते, तुम मर्डर नहीं करते। तुम्हारी इस प्लानिंग में छू, तुम्हारी मम्मी भी शामिल थी। निपी रुक रुक, अरे बैठ तो जाओ यार तुम, बैठो बैठो बैठ। इलेक्शन में तुम्हारा जो टिकट कटा वो तुम्हारी खुद की करने की वजह से कटा है। वो लड़की भी नहीं, उसके साथ जो कांड किया उसका वीडियो दिखाकर तुम्हारी बुआ तुम्हारे फादर को ब्लैकमेल कर रही थी और तुम्हारी फूफा को नॉमिनेशन फाइल करवा रही थी। इस केस में मुख्य आरोपी पिंटू राय था। पिंटू के साथ ही हमने उसकी मां